नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल रिपेयरिंग विद वीरेन। मेरा नाम वीरेन मौर्य है। आज हम रिपेयर करने वाले हैं आईटेल का मोबाइल, जिसका चार्जिंग एक बदलना है। बिना हॉट एयर गन के आयरन से रिपेयर करेंगे। सबसे पहले बैटरी निकालेंगे और मल्टीमीटर को DC 20 की रेंज में सेट करेंगे। फिर माइनस पर ग्राउंड पे लगाएंगे और प्लस वाला कनेक्टर के प्लस पॉइंट पे लगाएंगे। आप देख रहे हैं 0.623 मिली वोल्ट आ रहा है। चलिए सबसे पहले फोन को जल्दी खोल लेते हैं। मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करके जल्दी खोल लेता हूँ। सिम निकालेंगे, इसको ओपन कर लेंगे। मैं ओपन कर रहा हूँ, देख लीजिए आप कैसे ओपन करते हैं। इसके बाद इसका मदरबोर्ड बाहर निकाल लेना है। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, दूसरों को शेयर कर लीजिए। इससे अब किसी दूसरे को भी मदद मिल जाएगी। स्पीकर का वायर निकाल लेंगे बाहर इस सोल्डरिंग आयरन से। उसके बाद इसका कीपैड बाहर निकाल लेंगे हम अच्छी तरीके से यूजर की सहायता से। कीपैड निकालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे और मेरे पास तो 60 वाट का आयरन है, जो भी है उसमें से आप कर सकते हैं। पेस्ट लगाने के बाद हम इसमें आयरन नीचे रखेंगे, ऊपर से मोबाइल की प्लेट रखेंगे। तो इसको धीरे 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 हीट होगा। धीरे धीरे हीट होने के बाद पूरा मेल्ट हो जाएगा। जब सोल्डर मेल्ट हो जाएगा तब इसको आराम से निकाल लेंगे। इसका पेस्ट का हमने निकाल दिया। देखिए इसमें स्मोक बाहर आ रहा है, हीट हो रहा है ये। देखिए ये हिलने लगा, हम आराम से इसको उठा लेंगे बाहर। निकल गया बराबर। देख लीजिए ये पुराना कनेक्टर था, ये हम नया लेंगे। जो नया कनेक्टर फ्रेश है, नया न्यू। अब इसमें हम थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट लगाने के बाद से इसमें से अच्छे से सोल्डिंग कर लेंगे, प्रॉपर तरीके से ये बैठ जाते हैं। देखिए फ्रेंड, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे वैसे आपको भी करना है। अच्छे से इसमें सोल्डिंग कर लेना है कि बाद में निकले नहीं। अब थोड़ा स्प्रेड लगा के इसमें बोर्ड में भी सोल्डिंग कर लेना है ताकि अच्छे से बैठ सके, निकले नहीं दोबारा जल्दी। तो इसको थोड़ा सा नया लगा के साफ कर लेना। एक साफ हो जाता है तो थोड़ा अच्छा हो जाता है। फिर इसमें थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद फिर आयरन की लग के हम लगा देंगे।
इसको आयरन के ऊपर रख के जैसे इसको सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद ये ऑटोमेटिकली लग जाता है। ये मिला लेंगे। अब देख लीजिए अभी पूरा कूलर मिलने लगा है और ऑटोमेटिक अपनी जगह पे बैठ जाएगा। तो ठीक है, बैठ गया है। तो फिर क्या है, इसको थोड़ा पकड़ करेंगे, ठंडा हो जाए तो बैठ। देख लीजिए आप, बिल्कुल अच्छे तरीके से लग गया है। जैसे कंपनी में लगाया तो वैसे ही लिखता है। इसमें सफाई कर लेंगे। सफाई करने से जो भी पेस्ट होता है वो निकल जाता है। लेकिन दिक्कत नहीं होती है ना बाद में, तो धोने में दिक्कत होती है। तो चार्जिंग लगाएंगे तो देखिए, तो जब हम कनेक्टर लगा चार्जिंग जैक पिन लगा के चेक करेंगे। पहले वोल्टेज चेक करेंगे। जहाँ पे लगाया फर्स्ट पे लगाया, देखिए 4.26 वोल्ट आ रहा है। ये कम ज़्यादा हो रहा है बैटरी लगाने के बाद। बैटरी लगा के चेक करते हैं। देख लीजिए बराबर से चार्जिंग हो रहा है। देखिए, इसको हम पैक कर लेंगे। लाइक सब्सक्राइब कर देंगे। पैक करने के बाद एक बार फिर से आपको चार्जिंग लेवल दिखाते हैं। थैंक यू मेरे दोस्त देखने के लिए पूरा वीडियो।